कितना दे रहे हैं? 800 नहीं 400 का मिलता है। कबूतर भी है, बत्तख भी है। और इतना डालोगे तो 4 मछली है, 8 दाना 10 दाना डालोगे। बच्चे एक ये रहा तोते का दुकान शॉप। ये मर गया क्या? जिंदा है, बैठा हुआ है आराम से। खरगोश का बच्चा भी है। अंकल यहाँ है, ये बच्चा है, देख लो ये रहा बच्चा है, बत्तख भी है। यहाँ पर भी है।